अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो दोस्तों, इट्स मी मोहम्मद हुसैन एंड ही इज माय ब्रदर मोहम्मद इरफान। हम लोग आए हुए हैं इसरो, और आपको पता है कि इसरो में पैकेज का सारा सर्विस हुआ था, आप लोग जानते हैं। और नॉइस का प्रॉब्लम था, वो भी मैंने वीडियो में दिखाया था। तो आज हम लोग आए नॉइस का प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करके उसको ठीक करने के लिए। अगर ठीक होता है तो करेंगे, अगर नहीं ठीक होता है तो क्या इशू है उसको देखेंगे। आधा से ज़्यादा तो खोल के रखे हैं, सब कुछ देख लिया है। चलिए आपको दिखाते हैं और जुड़े रहिए वीडियो के एंड तक। अगर कुछ मैं सिखा यहाँ पे तो आपको भी सिखाऊंगा इंशाल्लाह, और बताऊंगा, जरूर बताऊंगा। और अगर कोई मिस्टेक रहे तो मुझको इनकरेज कीजिएगा, जो आप लोग अगर कोई काम जानते हैं। चालू करो तो मरनी का बोलो करो। ये आवाज कर रहा है, देखिए बैरिंग कितना नंबर है, लाके चेंज करना पड़ेगा। ये आवाज देखिए, ये भी एसी चल रहा है, हालांकि उससे छोटा है, ये काफ़ी बड़ा है, ये काफ़ी छोटा है इसके मुकाबले में। बट क्या है, देखिए इसको, इस एसी का ये नॉइस ठीक है, नॉर्मल है। इसको साइलेंटली बोला जाए, साइलेंटली तो नहीं बोला जाएगा बट नॉर्मल बोला जाएगा। बट इसका साउंड मैं अभी आपको सुनाऊंगा, देखिएगा कितना अब नॉर्मल सा साउंड है। तो चलिए दिखाई देते हैं आप लोग को, लगे हाथ पावर ऑन ही है। ये देखिए, तो यही साउंड है। और बंद हो रहा है तो और भी ज़्यादा हो रहा है, और पूरा नीचे तक का जा रहा है। हम लोग सेकंड फ्लोर में है, पूरा ग्राउंड फ्लोर तक का आवाज़ आ रहा है। चलिए देखते हैं। सो दोस्तों, आप लोगों ने देखा यहाँ पे बैरिंग का इशू है और बैरिंग चेंज करना पड़ेगा। बट जो ये जिस रूम में कनेक्ट है, ये डक्टिन मतलब जा रहा है जहाँ पे वो पूरा साइंटिस्ट लोग वहाँ पे बैठते हैं। तो इन्होंने कहा कि अभी आप टेम्प्रोरी इसको ठीक करो, बाद में आप बैरिंग आकर के चेंज करना। तो हम लोग के पास गिरीस था नहीं, तो हम लोग यहाँ पे मजबूरन मोबिल डाल रहे थे। यही डिफरेंस है। अगर मोबिल देते हैं तो कुछ समय के लिए 5 महीना, 6 महीना, 7 महीना आपका मशीन कंटिन्यू चल रहा है, साल भर नॉइस का प्रॉब्लम तो सॉल्व होगा। बट क्या उसमें बैरिंग कटने का चांसेस हाई रहेगा, क्योंकि ऑयल है ना, ऑयल सूखता है, चल रहा है, गर्म हो रहा है, हीट वहाँ पे जनरेट हो रहा है, तो ऑयल सूख जाएगा, तो उसका नॉइस का प्रॉब्लम सॉल्व होगा। बट आपका 80% चांस रहता है कि आपका बैरिंग डैमेज कर जाएगा। और वही चीज़ ग्रीस में नहीं रहता है। अगर अपने ग्रीस देते हैं तो ग्रीस एक ऐसा लुब्रिकेंट है, वो कभी सूखने वाला चीज़ नहीं है, तो हमेशा बैरिंग को पकड़ के रखेगा, वो आयरन के साइड में पकड़ के रखेगा। तो उससे क्या आपका बैरिंग कटने का डर नहीं रहेगा। तो अपने पास अभी था नहीं, नेक्स्ट हम लोग आएंगे ये वाला एसी सर्विस करने के लिए। इससे भी हल्का नॉइस है तो ग्रीस कर देंगे। तो अभी तो फिलहाल नॉइस बहुत हद तक का कम हो गया है। पहले जितना आ रहा था अनकॉन्शियस नॉइस था, बर्दाश्त करने का लाइक करने था, अभी तो बहुत कम हुआ, मतलब 90% आवाज़ समझिए खत्म हो गया। चलिए वीडियो यहीं तक रखते हैं, हमारा प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया है। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। अगर वीडियो यहीं तक का देखें, अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फेसबुक में देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कीजिए, और यूट्यूब में देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने अम्मी अब्बू का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, टाटा।